पान का पत्ता, जिसे मैजिकल लिप्स के भी नाम से जाना जाता है, ये विटामिन सी, थायमीन, कैरोटीन, नासिन और कैल्शियम जैसे एलिमेंट से भरपूर होता है। ये एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कि आपके डाइजेशन को बूस्ट करने में हेल्प करता है, आपकी रिस्पिरेटरी ऑर्गन को मजबूत बनाता है। अस्थमा, कफ, कोल्ड में ये काफ़ी अच्छा असर दिखाता है। इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ भी पाया जाता है जो शरीर में होने वाले सूजन को कम करता है। ये आपके शरीर में घाव को हीलिंग में काफ़ी अच्छा रिजल्ट दिखाता है। ये एंटी डायबिटिक होता है और साथ ही साथ मुंह के छाले वगैरह को भी दूर करने में हेल्प करता है। इसलिए आप अपने डाइट में पान के पत्ते का यूज़ करें और अपने को हेल्दी रखें।